हाँ, आपका सवाल ये था कि वॉशिंग मशीन और वाइफ में क्या अंतर होता है। उन दोनों में कोई अंतर नहीं होता। जब नई नई वॉशिंग मशीन आती है और नई नई वाइफ आती है, कोई अंतर नहीं होता, सेम होती है वो। हाँ, सेम होती है। मतलब शादी से पहले जो कपड़े सुखाने वाली मशीन होती है वो एक राउंड में चलती है, बस गोल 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 जो कपड़े सुखाती है। शादी के बाद वॉशिंग मशीन जिसमें कपड़े धुलते हैं वो चलती है लेफ्ट राइट उल्टा सीधा। वैसे होती है वाइफ भी शादी के बाद, फिर वो राइट लेफ्ट राइट लेफ्ट।